You're watching White News. अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वाइट न्यूज़ और मैं हूं सदफ अली खान। मेरे बच्चे की मौत का जिम्मेदार कौन है? ये वो सवाल है जो इस वक्त अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया के 60 से ज़्यादा वालिदैन पूछ रहे हैं, मगर इसका जवाब कोई नहीं दे रहा। इन 60 से ज़्यादा बच्चों के इंतकाल में जो एक चीज़ मुश्तरक है वो है भारत से मंगवाए गए खांसी के शरबत। भारत जो खुद को इस वक्त सेहत के शोबे में दुनिया का सबसे बड़ा चैंपियन समझता है, मेड इन इंडिया का टैग हर मुल्क में ले लेकर फिर रहा है, आज मासूम बच्चों की मौत का सौदागर बन गया है। गैम्बिया में भारतीय खांसी के शरबत से होने वाली बच्चों की अमवात अगस्त और सितंबर में रिपोर्ट हुई। तहकीक के बाद ये मालूम हुआ कि भारत से खरीदे गए प्रोमेथाज़ाइन ओरल सॉल्यूशन, कोफेक्समेलिन बेबी कफ सिरप, मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप, मैकॉफ बेबी कफ सिरप नामी दवाइयाँ इन अमवात की वजह बनी हैं। मुतासरा बच्चों को खांसी की शिकायत पर ये दवाइयाँ पिलाई गईं, जिससे खांसी को आराम आया, मगर बच्चे यूरिन पास नहीं कर पा रहे थे। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, बच्चों की अजियत में इजाफा होता जा रहा था। वालिदैन बेबसी से अपने बच्चों को तड़पता देख रहे थे। डॉक्टर बच्चों की जान बचाने की सर तोड़ कोशिश कर रहे थे, मगर सब बेसूद। बच्चे शदीद तकलीफ में एक एक करके इंतकाल करते चले गए। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे WHO ने भारतीय दवाइयों के खिलाफ पूरी दुनिया में अलर्ट जारी कर दिया है, जिसके बाद इन चारों शरबत के लेबॉर्ट्री टेस्ट हुए, जिस पे ये बात सामने आई कि इसमें मौजूद 2 केमिकल्स आलमी इदारे सेहत की मुकर्रर करदा मिक़दार से ज़्यादा शामिल किए गए थे। इन केमिकल्स की वजह से बच्चों के गुर्दे शदीद मुतासिर हुए और उन्होंने काम करना छोड़ दिया था, जिसकी वजह से मरने वाले तमाम बच्चे काफ़ी अजियत में मुब्तला रहे। ये चारों खांसी के शरबत एक ही भारतीय कंपनी मेड इन फार्मास्यूटिकल्स ने बनाए थे। बैनुल-अक़वामी मीडिया ने जब भारतीय कंपनी से इस सिलसिले में सवालात किए तो उन्होंने जवाब देने से इनकार कर दिया। यही नहीं, भारत की ड्रग्स कंट्रोल अथॉरिटी और वजारत सेहत भी इस सिलसिले में खामोश हैं। 66 बच्चों के वालिदैन अपनी हुकूमत से सवाल कर रहे हैं कि उन्होंने दवा के नाम पर भारत से जहर क्यों खरीदा। दूसरी तरफ भारतीय हुकाम को भी जवाब देना होगा कि एक इदारा जो 4 खांसी के शरबत तैयार कर रहा है और इसको दूसरे मुल्कों को बेच भी रहा है, मगर इस पर कोई चेक क्यों नहीं है? कैसे कंपनी दवाई तैयार करने के कायदे और कवानीन को खातिर में नहीं लाई? भारत में तैयार होने वाली दवाइयों में शामिल केमिकल्स की जांच कौन करेगा? और ऐसा जहर दूसरे मुल्कों को बेचा कैसे गया? या बस मेड इन इंडिया का खत इतना शदीद है और ज़र मुबादला कमाना इतना अहम है कि किसी की जान जाए मगर डॉलर ज़रूर आए? क्या ये है शाइनिंग इंडिया?